लास्ट लेक्चर में डिस्कस अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ वॉल्यूम एंड हाउ वी विल अटैच द वॉल्यूम. आफ्टर दैट वी ऑलरेडी डिस्कस अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ स्नैपशॉट, हाउ विल टेक अ बैकअप ऑफ स्नैपशॉट. नाउ टुडे वी विल डिस्कस अबाउट द इंक्रीमेंटल बैकअप. The concept of incremental backup. How will take the incremental backup, and what is the concept of incremental backup? How does AWS perform? After that, we'll discuss how to create the bootstrap for Apache web server. So these two chapters today we'll discuss about that. Okay. See, first of all, we discuss about which perform incremental backup. Assume that you have a server and whose configuration or whose resources are for CPU. This one is your server, that it is a database. For CPU and 400 GB. Right. Doing that, 8 GB RAM is there. The first task, we need to take a backup. So total we have 400 GB hard drive. So to take the backup, first of all we'll create volume. That section, first of all we create the volume. Know that how to create the volume and how will attach with server. So first create volume and attach the server. So apne volume bana diya, server ke saath main attach kar diya, that means mount kar diya. After that we took the backup. That we keep the backup here. We all know that how we took the backup in snapshot. Using snapshot. So let's assume that you have a database server using following resources. For CPU is there, 8 GB RAM is there, and 400 GB data is there. Okay. So for that we created volume and attached with the server. Then we took the backup by using snapshot. So make a note of that. It took only 200 GB of data. It took the 200 GB data. What is the reason? Because assume that, so we have total 400 GB hard drive. Among that 200 GB data is utilized. Okay, that means filled hua hai, full hua hai, and that data is backup into snapshot. Okay, so 400 GB drive aapke paas available hai, but uske andar only 200 GB hi data fill hua hai. That's why we can say that only 200 GB ka hi data backup liya. Later on, we perform operation on the older server. We perform
DB server. Does it mean later on when we perform operation on DB server, that means the data will be increased. Okay, so we have total 400 GB of data. Among that, so we take up, we created a volume and we take a backup of that 200 GB. Later on, we perform the operation of DB. So it filled again 100 GB data. इसने 100 GB का डेटा और फिल कर लिया. ओके, सो दैट मींस टोटल कितना हुआ. फर्स्ट वी हैव 400 GB ऑफ ड्राइव. अमंग दैट वी टुक 200 GB ऑफ डेटा एज अ बैकअप. लेटर ऑन व्हेन वी परफॉर्म द ऑपरेशन ऑन डीबी सर्वर, सो इट विल स्टोर 100. अज्यूम दैट इट विल स्टोर 100 GB ऑफ डेटा. दैट मींस अमंग द 400 ऑफ GB डेटा, हाउ मेनी डेटा इज यूटिलाइज्ड. सो दैट मींस 200 प्लस 100, 200 plus 100. That means total 300 GB of data is utilized. But we took only 200 GB of data as a backup. Okay, that means we need to take again 100 GB of data. So for that reason, we did not need another volume to take a backup. We can do as existing volume as a backup by using a snapshot. तो इसलिए सेपरेट आपको वॉल्यूम क्रिएट करने की जरूरत नहीं, हम ओल्डर वॉल्यूम के अंदर ही हम ये बैकअप ले सकते हैं. ओके, सो फॉर दैट अगेन वी नीड टू परफॉर्म स्नैपशॉट. अगेन वी नीड टू परफॉर्म स्नैपशॉट. व्हाट इज स्नैपशॉट? स्नैपशॉट, बाय यूजिंग स्नैपशॉट वी गेट टू द बैकअप ऑफ वॉल्यूम. आई विल राइट अगेन. डायग्राम समझ लो, यही कॉन्सेप्ट है इंक्रीमेंटल बैकअप का. द बैकअप विल बी इंक्रीज. अगेन वी कैन परफॉर्म द स्नैपशॉट ऑन वॉल्यूम. ओके, प्रॉब्लम क्या है ये समझ लो. सी, वी हैव टोटल 400 GB ऑफ डेटा. Among that, we took 200 GB data as a backup. Later on, when we perform the operation on the DB server, again, it will generate 100 GB of data. Okay, so that means total we have to backup 300 of GB of data. Okay, so but normally kaisa hota hai, earlier versions mein aur earlier enterprise operations mein, if first of all, we took 200 GB of data as a backup, so wo volume ke andar store ho gaya. Okay, later on when we took another volume of backup, in that case 200 plus 100, okay, 200 plus 100, itna hi data backup hoga. That means increment, that concept is called as an incremental backup. Okay, so here we will write case 1, case 2, is aapko clearly samajh mein aayega. Case 1. Took backup 100 GB, and in case 2, 2 backup of 100 GB only. That concept called as an incremental backup. इसे क्या बोलते हैं? Incremental backup. That means अर्लियर हमने 200 GB बैकअप लिया था, तो ये फिर से बैकअप नहीं लेगा. ओके, सो अर्लियर बैकअप एज इट इज रहेगा, एडिशनल जितना भी फिल्ड हुआ है उतना ही बैकअप स्टोर करेगा. दैट कॉन्सेप्ट इज कॉल्ड एज इंक्रीमेंटल बैकअप. ये क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछा जाता है कि व्हाट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ इंक्रीमेंटल बैकअप एंड हाउ वी विल परफॉर्म दैट ऑपरेशन. ओके, सो एक अनदर केस देखते हैं. केस 3, अगर फ्रेश we took 300 GB of data. So freshly earlier it was a 200 GB and later on 100 GB is filled again. So 200 GB plus 300 GB, agar aisa lete hain to use incremental backup kaha nahi jata. Okay, so make a note of that. Incremental backup kaisa concept hota hai ki earlier jo bhi stored hai
और न्यू जितना भी एंट्रीज है उतना ही बैकअप लेने को कंसेप्ट को ही क्या क्या कहा जाता है कि इंक्रीमेंटल बैकअप है। सो अगर ऐसे केस में कि पूरा का पूरा ही बैकअप फिर से ले रहा है, फॉर एग्जांपल अभी एज्यूम दैट फर्स्ट वी टुक 200 GB ऑफ डेटा, लेटर ऑन 100 GB डेटा इंक्रीज हुआ है, दैट मीन्स 200 + 300, पहला 200 है और फिर से ये 300 GB ऑफ डेटा बैकअप लेगा, लेटर ऑन 50 GB अगेन फील्ड, सो कितना हुआ 200 + 100 + 50, दैट मीन्स 350 GB ऑफ डेटा, सो ये इंक्रीज होते जाएगा। इस कॉन्सेप्ट को कैसे करके कैलकुलेट किया जाता है, सो फर्स्ट वी टुक ओनली 200 GB ऑफ डेटा, फर्स्ट वी टुक ओनली 200 GB ऑफ डेटा, लेटर ऑन 100 GB डेटा विच एडेड, सो दैट मीन्स ओनली 100 GB डेटा विल बी बैकअप, ओनली 100 GB डेटा विल बी बैकअप, दैट मीन्स अनयूटिलाइज जितना भी था, जितना भी एडिशनल था दैट विल बी वी टेक द बैकअप, सो लेटर ऑन अगेन 50 GB डेटा विल बी यूटिलाइज, सो वी नीड टू टेक अ बैकअप ऑफ ओनली 50, दैट मीन्स अमाउंग द 400 GB ऑफ डेटा वी टुक द 350 GB ऑफ डेटा एज अ बैकअप, दैट कंसेप्ट इज कॉल्ड एज अ इंक्रीमेंटल बैकअप, दैट कंसेप्ट इज कॉल्ड एज अ इंक्रीमेंटल बैकअप। अगर इंक्रीमेंटल बैकअप नहीं होता है तो कैसे होता है, फॉर एग्जाम्पल 200 GB ऑफ डेटा विल टुक अ बैकअप फर्स्ट ऑफ ऑल, लेटर ऑन वी एडेड 100 GB, सो अर्लियर 200 GB + 100 GB, दैट मीन्स न्यूली वी नीड टू टेक अ बैकअप ऑफ 300 GB डेटा, ओके, प्लस अगेन 50 GB डेटा विल बी यूटिलाइज, सो दैट मीन्स फर्स्ट 200, लेटर ऑन 100 एंड लेटर ऑन 50, दैट मीन्स वी नीड टू टुक द बैकअप ऑफ 350, ओके, सो अब एज्यूम दैट मेरी डिस्क की साइज 400 GB और मैं बैकअप कितना ले रहा हूँ 850 GB का, तो ऐसा नहीं होता है, ओके, सो AWS के अंदर क्या होता है कि इंक्रीमेंटल बैकअप नाम का कंसेप्ट होता है, इसके अंदर जितने भी यूटिलाइज और जितने भी एडिशनल डेज, फॉर एग्जाम्पल एक बार मैंने बैकअप ले लिया और उसके बाद में जितने भी एडिशनल चेंजेस हो गए वही स्टोर हो गए, न्यू ओल्ड वाले स्टोर, ओल्ड वाले जो जो भी कंसेप्ट है, ओल्ड वाले जो भी बैकअप का डेटा है वो फिर से कॉपी नहीं होगा, ओके, इससे आपका स्पेस यूटिलाइजेशन एकदम प्रॉपर होता है, एक अच्छे से प्रॉपर यूज होता है, सो दैट कंसेप्ट इज कॉल्ड एज इंक्रीमेंटल बैकअप। ओके, दिस इज अबाउट द थ्योरी, लेट्स डू द प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल से आपको क्लियर हो जाएगा। सो फॉर दैट वी लॉन्च द इंस्टेंस, हियर जीरो इंस्टेंस इज रनिंग, व्हिच रीजन आई वांट टू वर्क इन, मुंबई रीजन, launch the instance, here use Ubuntu 16.0, when that, click on the next configuration, storage, here will add 30 GB, there are some name, here my configuration, select existing security group, so here I will use new AJ, see new AJ, so in that I used the public IP address, okay, earlier jo last time I have used kiya tha wo hai, so for that reason we need to change this IP address, okay, so maine bataya how will change, so right now here I will use, click on that and I acknowledge I will use existing key pair as a new, on your server you will get the public IP, before public IP we need to change the security group, okay, so aapka make a note of that, whenever we use internet from mobile, mobile se hum jab bhi internet use karte hai na, to jab bhi internet use karte at that time आपका जो पब्लिक आईपी होता है ना वो चेंज होता है, फॉर एग्जाम्पल राइट नाउ आई एम यूजिंग इंटरनेट, ओके, आफ्टर फ्यू आवर्स जैसे मैं इंटरनेट क्लोज कर देता हूँ फिर से रीओपन करता हूँ या स्टार्ट करता हूँ तो उसका पब्लिक आईपी चेंज हो जाता है, फॉर दैट रीजन, ओके, अब जैसे आप घर पे अगर ब्रॉडबैंड यूज कर रहे हो तो आईपी एड्रेस चेंज करने की जरूरत नहीं, बट मोबाइल पे ना डायनामिक आईपीज होते हैं तो ये हर टाइम ना चेंज होते रहते, ओके, सो फॉर दैट रीजन वी नीड टू चेंज द सिक्योरिटी ग्रुप, क्लिक ऑन दैट, क्रिएट इनबाउंड रूल and select my IP, see last 183.128,
जैसे भी मैं इसे माई आईपी करता हूँ तो ये चेंज हो जाएगा, सी 200.224 ये चेंज हो गया। सो जब भी आप इंस्टेंस एक्सेस कर रहे हो तो ये स्टेप परफॉर्म करो। Now click on the EC2 instance, click on the instance and copy public IP to login into the system. Click on the details, click on public IP, open put T. We already created the key, जो हमने already key create करके रखी है तो इसके लिए फिर से मुझे करने की जरूरत नहीं। Click on the data, here I will write Ubuntu. And from that I will use Niki. Next, click on the session and write down your server name. My DB. That means the settings will change. Accept the configuration. I will successfully log in into the system. Change the appearance. Appearance. 18 point. Okay, apply the changes. We successfully log in into the system and we successfully system ke andar login karke rakha. Now we need to take the backup. As per diagram humne server to bana liya, my diagram, see, as per the diagram we created the server. Now we need to create the volume and attach the server. So हमें पहले वॉल्यूम अटैच करना है। फर्स्ट ऑफ वी नीड टू क्रिएट द वॉल्यूम, आफ्टर दैट वी नीड टू अटैच। ओके, सो क्रिएट करने के बाद मैं आपको अटैच करना है, अटैच करने के बाद में उसे फॉर्मेट करना है। ओके, फॉर्मेट करने के बाद में आपको उसे माउंट करना है। मतलब नोट ऑफ दैट, ये स्टेप सबको याद होने चाहिए। ओके, और फिर उसके अंदर माउंट करने के बाद में ही हम ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद में वी टू को बैकअप, हम बैकअप लेंगे। ओके, और बैकअप लेने के बाद में हम क्या करेंगे, फिर अगेन अगेन उसे क्या करेंगे, बैकअप लेंगे और फिर अगेन फिर से ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। अगेन वी टुक द बैकअप। ओके, फिर से हम अगेन स्नैपशॉट लेंगे तो फिर चेक करेंगे कि इंक्रीमेंटल होता है या कैसे होता है। क्रिएट अ वॉल्यूम, click on that volume option, create volume 50 GB, add 50 GB volume. So first of all, just we need to check availability zone of server. So your availability zone is AP South 1A. Make a note of that. जहां availability zone होगा वही हम वॉल्यूम क्रिएट करेंगे। क्लिक ऑन दैट, सो राइट ऑन 50 GB, एपी साउथ 1A, एंड हियर आई विल राइट माय डीबी सर्वर बैकअप। हेलो, volume is created, first task is completed and it is available. Okay, so we need to attach with this server, my server. Click on the action, attach the volume. Where you want to add, we need to add with the my DB server. Click on that, attach it. Right now it is in use. Let's check out in PuTTY whether we are able to access that volume. So lsblk command. Right now, see XVDA disk is there and whose size is the 30 GB and which is mounted on slash partition. Is slash partition pe mounted. Another, we have a disk called as XVDF and who is a 50, whose size is 50 GB and which is not mounted on anything. Okay, that means volume to create kar liya. Now next task, we need to mount that volume and we all know that if you want to mount the volume, just 1 minute. Okay. XVDF disk and whose size is 50 GB and which is not mounted it. Okay,
So we to mount that disk, first of all we need to create a partition, and after that we need to format that partition. After that we need to mount that. Okay, so let's do the practical. So here we'll use, first of all we log in from the root, sudo hyphen I root c login disk related operation perform karna hai. We need to log in for this root user, so sudo right now u hyphen I. So see, earlier it was Ubuntu, right now it is a root. Okay, so humne root se login kar liya. Now fdisk slash dev slash xvd xvdf. Okay, weird. This name apna kya hai? Xvdf. Enter kijiye. Login. Press P. So existing blocks hai kya? Nahi. We don't have any blocks. Press N. Block. Primary P. Default size 1. First sector as it is. So among the 50 GB, I want to create a disk for 30 GB only. So here I will write 30 G. So here I will write plus 30 G. Okay, that means 30 among the 50 GB, 30 GB disk will be created. So press P again. See, we have dev slash xvdf 1 and whose size is a 30 GB. So aapko yaha aise size pass karni hai. नोट ऑफ दैट, आपको साइज यहाँ ऐसे पास करनी है. ओके, सो विल डू, विल क्रिएट अनदर डिस्क आल्सो. प्लस एन, प्लस पी, प्राइमरी पार्टीशन नंबर 2 एंड फर्स्ट सेक्टर एज इट इज. लास्ट सेक्टर अभी रेस्ट ऑफ जितना भी रहेगा, दैट मींस 20 जीबी वो क्रिएट कर लेगा. अगर आपको एंटर करना है डायरेक्टली एंटर कर सकते हो, दैट मींस 20 जीबी ऑफ डेटा विल बी क्रिएटेड, पार्टीशन विल बी क्रिएटेड. अदरवाइज आपको आपको ऐसा पास करना है प्लस 20 जीबी, तो आप ऐसे भी पास कर सकते. एस पी सी वे हैव अनदर पार्टीशन स्लैश डेव स्लैश एक्सवीडीएफ एंड हुज साइज इज, यहां मैंने साइज पास नहीं किया, ओनली प्लस 20 किया है, दैट मींस 20 केबी विल बी क्रिएटेड. सो फॉर दैट लास्ट पार्टीशन हमें डिलीट करना पड़ेगा, फिर से हमें न्यू क्रिएट करना पड़ेगा. न्यू प्राइमरी पार्टीशन नंबर 2 फर्स्ट सेक्टर एज इट इज सेक्टर प्लस 20 जी पास करना. हेलो आउट ऑफ रेंज, दैट मींस 20 जी भी अवेलेबल नहीं है, थोड़ा सा कम है केबीज में. सो हियर आई विल यूज 19.5 जी. Already created बोल रहा है. P press successfully create नहीं हुआ है. P press partition as it is. First partition will be GB. SP 30 GB partition will be created again. P sector is plus 19 G. Yeah, so first partition is a 30 GB and second partition is a 19 GB. Okay, as a number of partitions are create kar sakte, but make a note of that when we create primary hum max 4 hi create kar sakte. Okay, agar aapko extended or logical partition create karna hai to 3 primary and fourth number as a extended. Okay, so after doing the operations press W. रेगुलर स्टूडेंट, अब थोड़ा सा पार्टीशन चैप्टर के नोट्स प्रीवियसली जो भेजे थे वो पढ़ लीजिए. W फॉर राइट, एंड आफ्टर दैट वी विल रिफ्रेश द डिस्क बाय यूजिंग पार्ट प्रोब कमांड cdf. चेक आउट, वी हैव lsbl की कमांड एंड हियर वी हैव xvdf डिस्क ऑफ साइज 50 जीबी एंड दैट वी हैव 30 जीबी एज अ xvdf 1 and 19 gb as xvdf 2. partition to humne bana liya. So next task we need to make a format. volume ko utilize karna hai to pehle partition banao, uske format karo aur fir uske baad mount karo. mount ke andar bhi two options hai, temporary mount and permanent mount. maine dono option aapko bataya. today we will perform permanent mount. aaj ke din permanent mount operation karenge. let's do that operation. mkfs make a file system.ext 4. तो आपको टैब एडजस्ट यूज करना है तो आपको फाइल फॉर्मेट दिखाई देगा. mkfs मेक अ फाइल सिस्टम टैब. सो हियर वी हैव बंच ऑफ फाइल फॉर्मेट्स. xfs इज देयर,
wave is there, fat is there, ext. So here I will use ext4, जो भी maximum जगह use किया जाता है, ext4. और इसको format करना है आपको, we need to specify xvdf1, writing the information. Okay, अभी ये format हुआ है क्या नहीं है? ये lsbl के में नहीं पता चलेगा, bl के id कमांड में पता चलेगा, ब्लॉक id. और ये ब्लॉक id में आपको दिखाई देगा कि xvdf1 का ये पार्टीशन सक्सेसफुली क्रिएट हुआ है, whose file system is ext4 and whose id is this one is a uid, unique id. यूनिट डिस्क आई डी. सो इससे पता चलेगा कि आपकी डिस्क सक्सेसफुली फॉर्मेट हो चुकी है. जब भी डिस्क फॉर्मेट हुई है तो आप माउंट कर सकते हो उसको. ओके, अब xvdf2 को फॉर्मेट हुआ है क्या? नहीं. अगर फॉर्मेट हुआ होता तो यहाँ पार्टीशन का टाइप दिखा देता एंड टाइप ऑफ फाइल फॉर्मेट भी दिखाई देता. दैट मीन्स ओनली एक ही फाइल फॉर्मेट फॉर्मेट हुआ है. ओके, xvdf1 फॉर्मेट हुआ. अब सी, हम फिर से xvdf2 को भी फॉर्मेट करते हैं. xvdf को फॉर्मेट कर दिया. नाउ चेकआउट bl के आईडी कमांड आर नाउ शो. नाउ चेकआउट, सी अर्लियर इट वाज नॉट शोइंग. यहाँ xvdf2 डिस्क के बारे में आपको टाइप नहीं दिखाई दे रहा था, बट आप यहाँ चेक करोगे तो यहाँ डायरेक्टली आपको फॉर्मेटेड डिस्क दिखेगी एंड उसका टाइप भी दिखेगा ext4. ओके, सो आपको ये कमांड याद रखना है, lsbl के लिस्ट आउट द ब्लॉक एंड bl के आईडी ब्लॉक आईडी. ओके, bl के आईडी कमांड जो होती है ये ब्लॉक आईडी कमांड होती है, bl के आईडी. सो इट विल जनरेट द ब्लॉक आईडी. इससे समझ में आएगा कि आपका सिस्टम फॉर्मेट हुआ है क्या नहीं. ओके, अब माउंट करना है. आप टेम्पररी माउंट कर सकते हैं या परमानेंट माउंट कर सकते हैं. अर्लियर से लेक्चर में हमने टेम्पररी माउंट भी देखा था, अब हम इसे परमानेंट माउंट करेंगे. सो फॉर दैट आपको रूट यूजर से बाहर आना पड़ेगा. सो यहाँ रूट यूजर है, नॉर्मल यूजर में आएंगे Ubuntu. ls करके देखो, डज वी हैव एनी डायरेक्टरी? नहीं. सो यहाँ हम mkdir, द डायरेक्टरी नेम इज syca, से कुछ भी दे सकते हो आप. क्लिक दैट ls. अब syca से हो गया तो इसे माउंट करेंगे. ओके, और दूसरा एक डायरेक्टरी बनाएंगे हम mkdir pyca से. एग्जाम्पल, वी हैव टू डायरेक्टरीज and we have two file for two partitions. lsbl के में आप देखोगे तो xvdf1, यहाँ देखोगे तो xvdf1 भी अवेलेबल है और xvdf2 भी अवेलेबल है. 1 and 2 बोथ आर अवेलेबल. सो इसलिए हमने क्या किया, syscsc एंड tyscsc लिया. syscsc को हम xvdf1 पे माउंट करेंगे, tyscsc को हम xvdf2 पे माउंट करेंगे. ओके, सो लेट्स डू द पार्ट परमानेंट माउंट ऑपरेशन. सो परमानेंट माउंट ऑपरेशन करना है तो आपको /etc/fs टैब के अंदर एंट्रीज करना पड़ता है. ओके, सो इसे हम क्या करेंगे, syscsc को परमानेंट माउंट करेंगे, tyscsc को टेम्पररी माउंट करेंगे, मतलब दोनों ऑपरेशन यहाँ परफॉर्म हो जाएंगे. ओके, सो लेट्स डू दैट. नैनो sudo नैनो /etc, पहले हम परमानेंट माउंट देख रहे हैं, /fs टैब एंटर करो. इसे चेंजेस नहीं करना है. बॉटम में आओ, /dev/xvdf1, ये पहले डिस्क नेम पास करना है. आफ्टर दैट स्लैश पाथ देना है, किस पे माउंट करना है. अब माउंट किस पे करना है आपको, syscsc डायरेक्टरी कहाँ है आपकी, होम के अंदर, Ubuntu के अंदर syscsc. दैट मीन्स यहाँ कंप्लीट पाथ देना है, होम के अंदर जो है और Ubuntu के अंदर syscsc नाम की डायरेक्टरी. सो फर्स्ट डिस्क नेम हो गया, सेकंड माउंट पॉइंट हो गया. कौन सा फाइल फॉर्मेट यूज किया था हमने, ext4 यूज किया था. बाकी एज इट इज आप लिख दो, डिफॉल्ट्स लिखना है और यहाँ 1 and 1 पास करना. तो सेव दैट, कंट्रोल ओ, एंटर, कंट्रोल एक्स. slash x xvdf
1 slash form slash 1 2 so I see a C and reports. Slash dev slash xpd vdf1 slash home slash ubuntu slash sycc ports. Control O, enter, control X. Check out one more time. Yes. Everything is okay and उसके बाद में हम करेंगे mount hyphen a. File system type defaults just 1 minute. File format ही नहीं दिया है तो here I will write ext4 अब okay है control O enter control X. Now sudo nano mount sudo mount hyphen a sudo mount first of all lsblk एक बार चेक कर लो और फिर mount करो lsblk चेक करो. See xvdf के आगे आपको कुछ डिस्क का नाम दिखाई दे रहा है क्या? Mount operation नहीं, पर जैसे भी हम mount करते हैं तो आपको xvdf के अंदर आपको SYCAC फोल्डर दिया. दैट मींस वी सक्सेसफुली माउंट परफॉर्म द माउंट ऑपरेशन. ओके, ये थोड़ा सा रिवीजन भी हो रहा है आपको और हम इंक्रीमेंटल बाकी अब का जो कांसेप्ट है वो भी पढ़ रहे हैं. ओके, सो नाउ ये परमानेंट माउंट हो गया. टेंपरेरी माउंट परफॉर्म करके देखते हैं. टेंपरेरी माउंट के लिए हमारे पास डायरेक्टरी का नाम क्या है? LSTYCAC नाम है. LSBLK करके देखते हैं तो हमारे पास में XVDF नाम की जो डिस्क है. मिनट रिकॉर्डिंग हो रहा है. हमारे पास XVDF2 नाम की डिस्क है और वो माउंट नहीं है तो इसे माउंट करते हैं TYCAC पे. सो फॉर दैट sudo देना है डिस्क का slash dev slash XVDF2 and after that slash home slash ubuntu TYCAC. Now LSBLK करके चेक करो. So earlier XVDF mount था क्या? नहीं. Now check out XVDF mount है क्या? Yes. Successfully mounted. तो इसमें से जो first task था हमारा वो हमने perform कर लिया. Create volume, attach the volume. Now we took the backup using snapshot. अब backup लेने के लिए data लगेगा. But first हमने volume create करके attach कर दिया, उसको format कर दिया और after that mount भी कर दिया. तो first part हमारा complete हो गया. So let's perform some operation. अब एक ही जगह हम operation perform करेंगे SYCAC के अंदर. Okay, दो जगह create करने की जरूरत नहीं है. For understanding purpose, we'll perform operation on SYCAC. So CD SYCAC के अंदर जाओ. LS. Okay. So एक file loss plus found रहने दो उसे as it is. And here I will create. Assume that 200 files my Yeah, we can say that 20 files मैं create करता हूँ. ज़्यादा भी create करने की ज़रूरत नहीं. Understanding purpose के लिए. So purpose यहाँ create करता हूँ. Touch backup 1.20. So it will create backup 1, backup 2, backup 3. ऐसे 20 files create कर लेगा. So permission is denied. What is the reason? We don't have sudo properly. So let's do that. ls करके check करो. So now in the SYCAC folder we have these files backup 1, backup 2, backup 3. Okay, so ये diagram के हिसाब से हम क्या कर रहे हैं कि ये आपका server है और उसके अंदर हमने 200 की जगह 20 ले लिया है. Okay, so we have created the 20 files. Okay, so just हमने files create किए, backup अभी तक लिया नहीं है. So ls करके check किया तो आपको ये files process हुआ है. Now we need to do the backup. Okay, so how will do the backup? We all know that we need to perform the snapshot operation. So आपको कहाँ जाना है? Snapshot पे जाना है. Click on that. On the snapshot. Create snapshot.
इसका स्नैपशॉट लेना है आपको, माय डीबी सर्वर का लेना है या माय डीबी सर्वर विद बैकअप लेना है, सो बैकअप का लेना है। यहाँ आपको इनक्रिप्टेड है क्या, नॉट इनक्रिप्टेड है, इसका नाम क्या है, माय डीबी सर्वर बैकअप, एंटर बैकअप, बैकअप का साइड के लिए क्रिएट स्नैपशॉट। ये टुक सम टाइम और ये बैकअप क्रिएट कर लगा। बैकअप किसका क्रिएट कर रहा है कि SYCA के CAC के अंदर जो हमने 20 फाइल्स बनाए थे उसका बैकअप अभी क्रिएट हो रहा है। ओके, ये इंक्रीमेंटल बैकअप का यहाँ कर सकते आपको क्लियर हो जाएगा। सो नॉर्मल सिस्टम्स क्या करते हैं, जब भी बैकअप लेते हैं तो एग्जिस्टिंग सिस्टम का एज इट इज बैकअप लेते हैं। फॉर एग्जांपल अभी ये डायग्राम के हिसाब से जाएंगे, नॉर्मल सिस्टम क्या करते हैं कि 400 GB में से 200 GB बैकअप ले लिया, यस ओके, आफ्टर दैट उसको एडिशनल 100 GB उसमें यूटिलाइज हुआ, दैट मीन्स टोटल 300 GB डेटा हुआ, तो ये फिर से 200 एज इट इज तो रहेगा, फिर से ये 300 GB का बैकअप लेगा। ओके, तो AWS में ऐसा नहीं होता है। AWS में कैसा होता है कि आपने 200 GB का बैकअप लिया है ना, 100 GB एडिशनल है ना, तो ओनली 100 GB का ही डेटा बैकअप होगा। ऑलरेडी मेरे पास 200 GB का बैकअप है, तो मैं उसमें एडिशनल अनयूटिलाइज जो बैकअप लिया था उसका ही बैकअप स्टोर हो जाएगा। इसी कंसेप्ट को इंक्रीमेंटल बैकअप कहा जाता है और ये 100% इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है कि व्हाट इज द कंसेप्ट ऑफ इंक्रीमेंटल बैकअप। ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक तो इंक्रीमेंटल बैकअप पे क्वेश्चन पूछा जाता है और सेकेंड वन इंक्रिप्शन के बारे में कॉन्सेप्ट पूछा जाता है कि व्हाट इज अ डेटा एट रेस्ट, हम उसके बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं, बट राइट नाउ जस्ट इंक्रीमेंटल बैकअप के कॉन्सेप्ट को क्लियर करो। सो लेट्स चेक वेदर आवर बैकअप इज कंप्लीटेड, यस वी सक्सेसफुली टेक अ बैकअप। अब क्या करेंगे, इसके अंदर और सम फाइल्स बनाएंगे, हियर टच बैकअप एंड इसके अंदर बनाएंगे 21 to 30 और कैंसिल दैट 30, एलएस करके चेक करो, 30 फाइल्स आर अवेलेबल, 1 to 30 फाइल्स डज वी हैव अवेलेबल, यहाँ डैश आ गए हैं, सो जस्ट वन मिनट, आई वांट टू रिमूव दैट फाइल, बैकअप, ओनली 20 फाइल्स आर अवेलेबल, सो विल क्रिएट टच sudo touch calibrate open 21.30, प्लस करके देखो, सी राइट नो हमारे पास 21, 22, 23, 24, 25, 26 up to 30 फाइल्स अवेलेबल है। 1 to 20 ऑलरेडी बैकअप है, अब 21 to 21 को बैकअप लेना है, मतलब एडिशनल डेटा है। अब इसे अगर मैं डी अटैच करके डिलीट करता हूँ तो मुझे रिकवर कितना मिलेगा डेटा, अगर मैं वॉल्यूम को डी अटैच करता हूँ और डिलीट करता हूँ और स्नैपशॉट से मुझे डेटा रिकवर करना है तो डेटा कितना मिलेगा मुझे, ये बता सकता है, नो हाउ मेनी फाइल्स वी गेट बैकअप। एम ऑडिबल? Yes, sir. Yes, my question is very simple. Right now, when I deattach the volume, first of all, I will unmount the volume. After that, I deattach the volume. And after that, I will delete the volume, जो हमारे पास volume है. So, अगर मुझे data recover करना है, हमारे पास snapshot available है. We took the snapshot. Okay. So, हमारे पास snapshot available है. So, जब भी हम वॉल्यूम डिलीट करेंगे और स्नैपशॉट से डेटा रिकवर करेंगे तो कितना डेटा रिकवर हो सकता है, सो इतने ही फाइल्स हैं हमारे पास, सो इतने फाइल में से कितना डेटा रिकवर होगा, फर्स्ट ऑप्शन ऑल फाइल्स रिकवर होगा, सेकंड ऑप्शन ओनली 10 फाइल्स होगा, सेकंड थर्ड ऑप्शन ओनली 20 फाइल्स होगा,
कितने फाइल्स रिकवर होगी? ओनली 20 फाइल्स, ओनली व्हाट इज 20 द फाइल्स रीजन विल फॉर दैट? रिकवर। क्या रीजन है उसका? द आंसर इज राइट, बट रीजन क्या है उसका? बिकॉज हमने स्नैपशॉट कितने फाइल्स का लिया है? जब इस अंदर ओनली 20 फाइल्स थे तभी हमने स्नैपशॉट लिया था। लेटर ऑन वी क्रिएटेड 21 to 30 फाइल्स। मतलब इसका स्नैपशॉट लिया है क्या हमने? नहीं। इसका स्नैपशॉट लिया है क्या? नहीं। दैट मीन्स अगर ये वॉल्यूम हम डिलीट करते हैं तो बैकअप के टाइम पे ओनली 1 to 20 फाइल्स का ही बैकअप रहेगा, ओनली 1 to 20 फाइल्स का ही बैकअप रहेगा। उसका रीजन क्या है? बिकॉज हमने स्नैपशॉट जो लिया था, स्नैपशॉट मतलब क्या है? बैकअप। सो स्नैपशॉट लिया था ओनली 20 फाइल्स का, तो 20 फाइल्स ही अवेलेबल होंगे। इज इट क्लियर ऑल? यस सर। कोणाला क्यूरिया असेल तर विचार आताच, सो आगे जाने के लिए, अगर नहीं है तो आगे बढ़ेंगे हम। डज एनीवन हैव क्वेरी? और सर सगळ्या फाइल बॅकअप का नाही होऊ शकत जर आपल्याला द प्रीवियस पण पाहिजे? आपण बनवलेला नाही आहे। सी, सो आपने यहाँ स्नैपशॉट जाके जब आप वॉल्यूम का स्नैपशॉट लिया, तब ये कब लिया था? जब आपके पास 20 फाइल्स अवेलेबल थे तभी हमने स्नैपशॉट लिया था, और उसके बाद में स्नैपशॉट लेने के बाद में हमने 10 फाइल्स क्रिएट किए। मतलब स्नैपशॉट कब लेते हो? जब बैकअप लेना है तभी स्नैपशॉट लेते हो ना आप। सो जब मेरे पास 20 फाइल्स थे तब मैंने स्नैपशॉट लिया था, दैट मीन्स 20 फाइल विल बी बैकअप। ओके, सो आफ्टर वर्ड्स आई हैव क्रिएटेड अनदर 10 फाइल्स फ्रॉम 21 to 30। अब मैंने बैकअप नहीं लिया है, सो दैट मीन्स ओनली 20 फाइल्स इज वी कैन गेट दैट। ओके, अब अगर मैं फिर से इसे स्नैपशॉट लेता हूं, ओके, मैं इंस्टेंस पे जाता हूं, वेयर इज माय इंस्टेंस, सी, सो फिर से मैं अगर स्नैपशॉट करता हूं, क्रिएट स्नैपशॉट वॉल्यूम माय डीबी सर्वर बैकअप, अभी बैकअप टू आपको दिखाई दे रहा है। अब इसके अंदर 30 फाइल्स का बैकअप रहेगा। कितने फाइल्स का रहेगा? 30 फाइल्स का बैकअप रहेगा। अर्लियर में ओनली 20 फाइल्स का बैकअप रहेगा। समझ में आ रहा है? उसी को अपडेट नहीं कर सकते? यस सर, उसी को अपडेट नहीं कर सकते पहले वाले? नहीं नहीं नहीं, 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 बनाना पड़ता है आपको, फिर से अपडेट नहीं कर सकते इसे, स्नैपशॉट न्यू क्रिएट करना पड़ता है आपको। इज इट ओके प्रज्वल? यस सर। सो राइट नाउ अब मैंने स्नैपशॉट बनाया तो मेरे पास बैकअप कितने हैं? अब मैंने बैकअप बनाया तो फिर से 30 फाइल्स हो गए। ओके, फिर से अगर मैंने इसे बैकअप लिया, अगर फिर से फाइल्स बनाया और फिर बैकअप लिया तो क्या होगा? जितने टाइम्स आप बैकअप ले रहे हो उतना ही बैकअप डेटा रहेगा, अदरवाइज डेटा नहीं रहेगा। ओके, जस्ट वन मिनट। डन। सो जब अब मैंने स्नैपशॉट टू को डिलीट कर दिया, जो भी एडिशनल हमारा स्नैपशॉट था उसे डिलीट कर दिया। राइट नाउ आई हैव बैकअप स्नैपशॉट। सो बैकअप स्नैपशॉट के अंदर ओनली 20 ही अवेलेबल थे। सो कहने का मीनिंग इतना ही है कि जब भी आप फाइल्स एडिशनल बनाते हो तो दैट फाइल्स विल बी क्रिएटेड आफ्टर दैट वेन एवर वी टुक द बैकअप। ये डायग्राम में जैसे भी हम एडिशनल डेटा बैकअप लेते हैं तो फिर से अगर आपको फिर से अगेन क्या करना पड़ता है? स्नैपशॉट बनाना पड़ता है। बट ये डेटा कैसे रहेगा, बैकअप कैसे रहेगा, आपके डिस्क के ऊपर पूरा डिपेंड नहीं रहेगा, ये इंक्रीमेंटल रहेगा। ओके, सो जस्ट अब हमने एक थोड़ा सा और ऑपरेशन एक प्रैक्टिकल देखते हैं हम, विदाउट इंक्रीमेंटल बैकअप एंड विथ इंक्रीमेंटल बैकअप का कंसेप्ट देखते हैं।
तो पहले विथ इंक्रीमेंटल बैकअप का कंसेप्ट देखते हैं, तो आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा. सो अज्यूम दैट फर्स्ट यू नीड टू टेक अ बैकअप ऑफ 100 GB. ओके, सो जैसे भी मैं स्नैपशॉट बनाता हूँ, व्हेनेवर आई क्रिएट द स्नैपशॉट, तो 100 GB का डेटा है, तो 100 GB बैकअप. ओके, सो डेटा हो जाएगा, बैकअप डेटा क्रिएटेड. Words, when I perform another operation, again 50 GB data, same display 50 GB data generate हुआ है. तो earlier we took 100 GB data backup, so इसमें क्या होगा, only 50 GB data backup हो जाएगा, 50 GB data backup, 50 GB data backup हो जाएगा. So फिर से मैं और operation perform करता हूँ, तो again 20 GB new data will be generated, तो फिर से 20 GB जनरेट हुआ है, तो फिर 20 GB का बैकअप क्रिएट हो जाएगा. सो दैट कॉन्सेप्ट इज कॉल्ड एज अ इंक्रीमेंटल बैकअप. इसे कहते हैं इंक्रीमेंटल बैकअप. अब विदाउट इंक्रीमेंटल बैकअप का कॉन्सेप्ट देखते हैं. सी फर्स्ट आई हैव 100 GB ऑफ डेटा, सेम सिनेरियो देखेंगे. सो इसके अंदर 100 GB डेटा है आपका, ये बैकअप लिया जाएगा. लेटर ऑन फिर उसके अंदर 50 GB ऐड हुआ, तो ये 100 GB का नहीं लेगा, अर्लियर 100 GB प्लस न्यू 50 GB, सो दैट मींस इट विल टुक अ बैकअप ऑफ 150 GB विदाउट इंक्रीमेंटल है. एंड थर्ड, लेटर ऑन वी ऑल जनरेटेड 20 GB ऑफ डेटा, फिर से मैंने 20 GB का डेटा जनरेट किया है, सो इट टुक 100 plus 50 plus 20, that means it took 170 GB of data as backup. So ये 120 GB of data, 170 GB of data backup है. So ये आपके सामने दो different cases है, case 1 and case 2. So case 1 को हम क्या कहते हैं, incremental backup, और ये normal backup. Okay, ये difference होता है. अब इसे हम operation के through perform करेंगे. हमने snapshot ले लिया है, so just I will create another snapshot IDB server का, यहाँ इस पे here I will write backup to, incremental backup हो जाएगा मेरा. So it took some time. अब क्या करेंगे हम, ये मैंने backup तो ले लिया है, backup to is created right now. So हम क्या करेंगे, इसे unmount करेंगे cd.lsblk. हमारे पास ये जो tycs इन sycs है, ये दोनों को ही unmount कर देंगे. Okay, so sudo umount slash home slash tycse, first वो रिमूव हो जाएगा और second sycse ये रिमूव हो जाएगा. अब ls करके देखो, फोल्डर्स तो अवेलेबल है. lsblk करके देखो, lsblk, तो ये माउंट पॉइंट नहीं बताएगा, ये दोनों के ऊपर माउंट पॉइंट है क्या, नहीं. ओके, सो माउंट पॉइंट नहीं है, दैट मीन्स आप वो फोल्डर को एक्सेस नहीं कर सकते. अब cd करके sycse के अंदर जाओ और ls करके चेक करो, वी डोंट हैव एनी फाइल. क्यों, हमने तो फाइल बनाया था, बट ये फाइल कहाँ बनाया था, वॉल्यूम के ऊपर बनाया था, और उसको हमने वॉल्यूम को अनमाउंट कर दिया, दैट मीन्स हमें डेटा नहीं मिलेगा. ओके, जब फिर से हम माउंट करेंगे उसको, तो हमें डेटा मिलेगा. सी, अब मैं फिर से माउंट करता हूँ, माउंट अब lsblk करके चेक करो, यहाँ आपको माउंट पॉइंट दिखाई दे रहा है. ओके, यहाँ माउंट पॉइंट sycse का दिखाई दे रहा है. cd sycse के अंदर जाके देखो, अब ls करो, वी हैव आवर डेटा. मेक अ नोट ऑफ दैट कि जब भी आप अनमाउंट करते हो, तो डेटा टेम्पररी वॉल्यूम के अंदर होता है, तो आपको विजिबल नहीं होता है, डिलीट नहीं होता है, जस्ट विजिबल नहीं होता है. तो फिर से देखना है आपको, तो क्या करना पड़ेगा, फिर से उसे माउंट करना पड़ेगा. ओके, सो अब मैं यहाँ फिर से अनमाउंट करता हूँ, सूडो स्लैश होम स्लैश sycse डन. lsblk करके देखो, माउंट नहीं है. अब sycse के अंदर जाके देखो, ls करके देखो, डेटा नहीं है. ओके, सो ये ऑपरेशन परफॉर्म करना है. अब टास्क क्या करेंगे, कि हम वॉल्यूम्स को अटैच करेंगे,
जो हमारा वॉल्यूम है उसे डिलीट कर देंगे और फिर से हम ये बैकअप टू से उसे रिकवर करेगा। जैसे बैकअप टू से हमने रिकवर किया, अब इसके अंदर इंक्रीमेंटल बैकअप कैसे हुआ कि इसके अंदर अर्लियर बैकअप स्टोर्ड है और न्यू बैकअप इसके अंदर स्टोर्ड है। ओके, सो दोनों का रेफरेंस बैकअप टू के अंदर है, तो हम जब भी वॉल्यूम डिलीट करेंगे तो बैकअप टू को अगर रिकवर करते हो तो पूरा का पूरा डेटा हमारा रिकवर हो जाएगा। क्लिक ऑन द वॉल्यूम, माय डीबी सर्वर, वेयर इज दैट माय वॉल्यूम, वॉल्यूम वन मिनट। दिस वन इज अ बैकअप, ये बैकअप वॉल्यूम है हमारा और ये माय डीबी सर्वर है, तो इसे ही हम डी अटैच करके डिलीट कर देंगे। 50 GB का ही था हमारा, सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसे डी अटैच करेंगे। बैकअप तो हमने ले लिया है इसलिए कुछ इशू नहीं है। अनमाउंट करने के बाद में हम डी अटैच कर सकते हैं। सी इट इज अवेलेबल, अब ये दिखा रहा है अवेलेबल है, अब इसे हम डिलीट कर देंगे। क्लिक ऑन दैट, क्लिक ऑन डिलीट वॉल्यूम, वन मोर टाइम, डन, डिलीटेड। अब स्नैपशॉट, अब हमारा बैकअप कहाँ है, स्नैपशॉट के अंदर, तो स्नैपशॉट के अंदर जाएंगे। कहाँ है, बैकअप टू के अंदर है, रेफरेंस बैकअप का भी और बैकअप अर्लियर 20 फाइल का इसके अंदर है एंड 20 प्लस इंक्रीमेंटल बैकअप है, 20 प्लस न्यू 10 फाइल्स का बैकअप बैकअप टू के अंदर है, तो बैकअप टू को हम रिकवर करेंगे। क्लिक ऑन दैट, क्रिएट वॉल्यूम, हम न्यू क्रिएट स्नैपशॉट से वॉल्यूम क्रिएट करेंगे, न्यू नाम देंगे उसे एंड क्रिएट वॉल्यूम। वॉल्यूम में जाके देखो आपका वॉल्यूम क्रिएट हो रहा है क्या, न्यू, सी न्यू वॉल्यूम इज क्रिएटेड। अब इसे हम क्या करेंगे, अटैच करेंगे किसके साथ, माई डी बी सर्वर के साथ में। अभी मेक अ नोट ऑफ दैट, अर्लियर जो वॉल्यूम था हमने उसे डिलीट कर दिया, दैट मीन्स डेटा इज कम्प्लीटली डिलीटेड। फिर हमने क्या किया, स्नैपशॉट में जाके बैकअप का एक वॉल्यूम बनाया, अब ये वॉल्यूम यहाँ क्रिएट हो चुका है बैकअप का, अब इसे हम अटैच करेंगे। क्लिक ऑन दैट एंड अटैच द वॉल्यूम, अटैच किसको करना है, सर्वर को, क्लिक ऑन दैट अटैच। फिर से यहाँ जाके चेक करो LSBL के, तो आपको ये वॉल्यूम दिखाई देगा। डी अटैच करते हो तो यहाँ नहीं दिखाई देगा, सी यहाँ रिफ्रेश करो, यहाँ अटैच है, राइट नाउ इट्स शोइंग 30 GB एंड 19 GB। अब इसको मैं डी अटैच करता हूँ, क्लिक ऑन दैट डी अटैच वॉल्यूम, रिफ्रेश, चेकआउट LSBL की कमांड। डी अटैच करने के बाद में ये देखो XVDF नाम की डिस्क यहाँ दिखाई दे रही है मुझे, बट यहाँ मुझे XVDF नाम की डिस्क नहीं दिखाई दे रहा, बिकॉज डी अटैच किया मतलब आप उसे यूज नहीं कर सकते। ओके, सो फिर से हम इसे अटैच करेंगे, बस हमें बैकअप देखना है एग्जिस्टिंग अवेलेबल है कि नहीं। क्लिक ऑन दैट एंड अटैच वॉल्यूम, प्रैक्टिस बहुत करनी पड़ेगी आपको तो ही आपके इसके कंसेप्ट क्लियर होंगे। लेट्स चेक आउट LSBL के कमांड नाउ, LSBL के सी, फिर से XVDF डिस्क दिखाई दी, क्यों, क्योंकि उसको अटैच किया। अब अटैच करने के बाद में भी आपको डेटा दिखाई देगा क्या, नहीं, CD SYCSE के अंदर डेटा है क्या, नहीं, क्यों, बिकॉज उसको माउंट नहीं किया है, तो इसे माउंट भी करना पड़ेगा। ओके, FS टैब के अंदर ऑलरेडी हमारी एंट्री है, चेक आउट FS टैब नैनो /etc/etc/FSTAB, इसके अंदर हमारी एंट्री अवेलेबल है, दैट मीन्स जस्ट आपको क्या करना है, sudo mount करना है, तो mount hyphen a करना है, that's it। अब LSBL के चेक करके देखो ये mount point आ गया, ओके, mount point आ गया है, तो उसके अंदर फोल्डर के अंदर जाके देखो कि डेटा अवेलेबल है क्या, नहीं, LS CD SYCSE, अब LS करके देखो, सी हमारे पूरे फाइल्स अवेलेबल, पूरे फाइल्स अवेलेबल। सो डिड यू गेट दैट कॉन्सेप्ट, इंक्रीमेंटल बैकअप, एंड डज एनीवन हैव क्वेरी रिगार्डिंग दैट। अगर फिर से मैं ये वॉल्यूम को डिलीट करता हूँ, न्यू वॉल्यूम को डी अटैच करके डिलीट करता हूँ, तो यहाँ
स्नैपशॉट से मैं फिर से रिकवर कर सकता हूँ डेटा, बिकॉज ये स्नैपशॉट मेरे पास अवेलेबल है। जब तक मेरे पास स्नैपशॉट अवेलेबल है, बैकअप अवेलेबल है, आई कैन रिस्टोर। जब मैं ये स्नैपशॉट डिलीट कर दूंगा तो फिर ये वॉल्यूम रिकवर नहीं होगा। मेक अ नोट ऑफ दैट। ओके चलो नाउ क्वेरी सेक्शन, क्वेश्चन आंसर सेक्शन कर लेते हैं, और उसके बाद में एक ऑपरेशन और है बूटस्ट्रैप का। बूटस्ट्रैप का ऑपरेशन एक परफॉर्म करते हैं, फिर आफ्टर दैट विल क्लोज द सेशन। सो बिफोर दैट डज एनीवन हैव एनी क्वेरी रिगार्डिंग दैट इंक्रीमेंटल बैकअप कॉन्सेप्ट? आहे का क्वेरी कोणाला? आरिफ? होप सो यू विल गेट द आइडिया। सो इसका प्रैक्टिकल आज ही परफॉर्म करना है आपको। तो लेट्स डू वन मोर प्रैक्टिकल। आप एक प्रैक्टिकल बूटस्ट्रैप का हम देखते हैं। क्लिक ऑन द EC2 इंस्टेंस। सो बिफोर दैट जस्ट आई वांट टू डिलीट दिस स्नैपशॉट, मेक अ नोट ऑफ दैट। जैसे भी काम खत्म होगा ये टेम्पररी आपको डिलीट करते चलना है। क्यों डिलीट करना है? बिकॉज इसके चार्जेस होते हैं, इसी वजह से आपको ये स्नैपशॉट डिलीट करना है। काम खत्म हो गया आपका तो आप डिलीट करते चलो। वॉल्यूम न्यू क्लिक ऑप्शन डी अटैच द वॉल्यूम। अब ये डी अटैच होगा क्या? नहीं होगा। क्यों? बिकॉज ये माउंटेड है, सो इसे अनमाउंट करना पड़ेगा। अब ये डी अटैच होगा। अभी इस एक्शन पे जाके डिलीट कर सकते। ओके, लाइक दैट यू कैन परफॉर्म द ऑपरेशन। नाउ लेट्स चेक आउट बूटस्ट्रैप। बूटस्ट्रैप का कॉन्सेप्ट देखते हैं। बूटस्ट्रैप फॉर अपाचे वेब सर्वर क्या पढ़ने वाले हम? बूटस्ट्रैप अच्छे, ये ओवरलोड नहीं हो रहा है ना आपको? या टुमारो ये कॉन्सेप्ट देखना है? अगर ओवरलोड हो रहा है तो बता दो, या आई विल कंटिन्यू द टॉपिक। ठीक है मग हा जो कॉन्सेप्ट आहे तो क्लियर करून घ्या पहिले। सो आई विल स्टॉप द